hydroxychloroquine and a related drug, chloroquine, have been under study as possible treatments for COVID-19, the illness caused by the coronavirus. However, the FDA has just revoked its emergency use authorization for these two drugs. This is because the drugs may not be effective in treating COVID-19 and that the risk may outweigh the potential benefits for this use. Do not use these medications to treat COVID-19 unless your doctor recommends that you do so. We are the scientists, manufacturers, funders, and physicians who have come together as a part of an international collaboration coordinated by WHO to help to speed the availability of vaccine regarding COVID-19. See, such a vaccine regarding such a pandemic may take some time to be made available for general public, but ultimately it will be instrumental to battle such a pandemic. अरे भाई एक कोने में फेंक के मारेंगे पर खानदान का कोरोना क्या हो जाएगा है करे. Hello everyone, and as you all probably must be knowing that Baba's hitting the news again. Clinically controlled trial based evidence research based medicine पतंजलि रिसर्च सेंटर और नीम्स के संयुक्त प्रयास से तैयार हो गई है. इसके लिए हम आप सभी साइंटिस्टों का बहुत बहुत अभिनंदन करते हैं. आज बहुत गौरव का क्षण. अरे सक्सेस और पैसे के पीछे तो हर कोई भागता है. बाय द वे आपका हमारे चैनल में स्वागत है. On 23rd June, social media exploded as Baba Ramdev's Patanjali claimed to have found the cure for COVID-19 and named it Coronil. While launching the medicine, Baba Ramdev claims that it has been clinically controlled and based on research with evidence and trials, following which it has been found that the medicine cures 69%. I repeat, 69%. Of the patient in 3 days and 100% patient in 7 days. तो बस ये न्यूज कैरी मिनाटी के यलगार से भी ज्यादा तेज फैल गई. But soon after the launch, the government asked Patanjali to stop advertising their medicines until they were examined. The Ministry of Ayush asked Patanjali for details of composition of the medicine, the results of its research, the hospitals where the research was conducted, and whether the company had a clearance from the Institutional Ethics Committee, and whether it had registered for the clinical trials. So basically, officials का ये कहना है कि पतंजलि ने ये fact कभी disclose ही नहीं किया कि जो medicines वो test करवा रही है वो coronavirus के लिए बन रही है. A licensing officer stated that the herbal products company sought for the license for an immunity booster and a cough and fever cure. किसी ने बच्चा पैदा होने से पहले ही मिठाइयाँ बांटने शुरू कर दी है. किसी को पता नहीं चल गया है. Okay बाबा जी, the medicine may be actually effective, as time and again we have seen the power of Ayurveda, but logically and ethically, without a 100% authenticity, इतनी बड़ी कंपनी का ऐसा क्लेम करना थोड़ा कम सेंस बनता है. The medicine is clinically controlled, but not clinically approved. The second concern here is, if this medicine is effective, whether Patanjali is trying to create monopoly over it. That definitely should not be the case, because in हालातों में vaccine का हर जगह पहुंचना ज़्यादा ज़रूरी है. And nothing's really clear as of now. So maybe इस मामले में अभी speculate करना उतना सही नहीं. ए भाई, फिर अब मेरी दवाई के बारे में बात करेंगे या जिससे करोना भेजा उसकी भी बात करेंगे? चाइना के पास एक काफी पावरफुल वेपन है और as Indians इसका सबसे ज़्यादा impact हम पर होने वाला है. आप समझ ही गए होंगे हम किस बारे में बात कर रहे हैं. चाइना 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 यू टेक चाइना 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 आई लव देम चाइना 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 आई हैव टू हैव माय चाइना. वेलकम जनता, वेलकम टू अ ब्रांड न्यू न्यूज़ चैनल इंडिया यस्टरडे.
आज की चर्चा का विषय वही जिसे हम भाई भाई कहते थे, आज वो हमारा दुश्मन बन चुका है, इंडिया वर्सेस चाइना। चाइना। और इसी गरम मुद्दे पर हमने बात करने के लिए बुलाया एक बहुत ही गरम मेहमान को। Give it up for none other than Bidu Bhau. बिडू भाऊ कैसे हो आप और वहाँ जिम में क्या कर रहे हो आप? अच्छा ठीक है, कमिंग टू द पॉइंट, तो बिडू भाऊ आपके क्या विचार है इस इंडिया वर्सेस चाइना के मुद्दे पे? हाँ सर, वी गेट इट सर, यू आर रियली वेरी एंग्री ऑन चाइना, बट सर आपको इस शो पे आपके विचार रखने बुलाया है। आवाम और आपके फैंस जानना चाहते हैं कि बिडू भाऊ इस बारे में क्या सोचते हैं। इंडिया वॉन्ट्स टू नो सर। प्लीज सर, क्या लगा रखा है आपने चाइना? आपको आपके विचार रखने यहाँ बुलाया है और आपको बोलना पड़ेगा, इंडिया वॉन्ट्स टू नो, आप चुप ही नहीं सकते। बोलिए सर, बोलिए, जनता जवाब चाहती है, आपको बोलना पड़ेगा आपको सर। बोलिए अभी क्या, अभी मुंह खोलिए, बोलते क्यों नहीं आप? दैट सीम्स टू बी एन एक्सेलेंट पॉइंट। मूविंग ओवर टू आवर रिपोर्टर सुराना। इस वक्त चाइना के लिए इंडियंस के दिल में बहुत गुस्सा है, हम भी गुस्सा है, आप भी गुस्सा है। एवरीवन हैज डिफरेंट वेज ऑफ शोइंग एंगर। दिस इज हाउ किड्स शो एंगर। अरे चाइना का माल मत ले, चाइना का माल मत ले, चाइना आउट, नो चाइना। दिस इज हाउ एडल्ट रिएक्ट्स रिगार्डिंग द बॉयकॉट। This is how legends reacted. चाइनीज रेस्टोरेंट है, ऐसे रेस्टोरेंट पर पाबंदी लगानी चाहिए और चाइनीज रेस्टोरेंट चलाने वालों ने चाइनीज रेस्टोरेंट बंद करना चाहिए, सरकार ने उनको उसी तरह का आदेश देना चाहिए। और चाइनीज फूड खाने वाले लोगों को भी मेरा आह्वान है, निवेदन है, नम्र विनंती, ऐसे चाइना के जो फूड है उस पर भी सभी लोगों ने बहिष्कार डालना चाहिए। सभी लोगों को मेरा निवेदन है कि कोई भी चाइनीज फूड ना खाए। ना क्या मतलब, खाना चाइनीज है, कंपनी इंडियन है। क्या बात कर रहा है। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे आपने सोनम जी की वीडियो तो देखी ही होगी, इनकी नहीं, इनकी बात कर रहे हैं। यहाँ पे उन्होंने बहुत ब्यूटीफुली एक्सप्लेन किया कि वी एज अ सिटीजंस हम कैसे चाइना को अपने वॉलेट पावर से प्रेशराइज कर सकते हैं। तो आइए जानते हैं कैसे। Complete boycott of Chinese goods. As a customer, we should be aware during our purchases that we should not buy Chinese products, whether be it a general product or a software. Hey, bro, तेरा खुद का फोन Oppo Vivo का है bro, तू चाइना को कैसे boycott कर सकता है bro? You are such a hypocrite bro. By the way, China sucks, bro. अगर आपको कोई ऐसे शेम करने की कोशिश करे तो आप उनको खाली एक ही जवाब देना, चुप हो जा सातवीं फेल, चुप हो जा। ये तो कॉमन सेंस की बात है कि इफ यू हैव ऑलरेडी मेड अ परचेज इन द पास्ट ऑफ अ चाइनीज प्रोडक्ट, यू मस्ट हैव इन्वेस्टेड अ फेयर अमाउंट ऑफ योर सेविंग इनटू इट। ऑल्सो उसका रेवेन्यू ऑलरेडी चाइना के पास पहुंच चुका है, सो मेक्स नो सेंस डिस्ट्रॉइंग देम। ब्रो वैसे तो मैंने टिकटॉक और पबजी भी पहले ही इंस्टॉल करके रखा था ब्रो, तो अगर मैं उसे अभी यूज भी करूँ तो क्या फर्क पड़ेगा ब्रो? रेवेन्यू तो ऑलरेडी फ्लो हो चुकी है ना ब्रो? नहीं, यू यूजिंग दिस ऐप स्टिल जनरेट्स रेवेन्यू फॉर चाइना थ्रू इन गेम एड्स, रॉयल्टी एक्सेट्रा एक्सेट्रा। आई डोंट नो इफ इट इज टू मच टू आस्क फॉर। इंडिया में गेमिंग कल्चर और गेमिंग कम्युनिटी दोनों ही रैपिडली ग्रो कर रहा है।
if they stop promoting apps which are made by Chinese companies, this might create a huge impact on the youths following the gamers in India. And lastly, we cannot end this video without thanking our soldiers at the border. On June 15, in the clash with the Chinese army at the Galwan Valley, though outnumbered, our soldiers inflicted more casualties on the opponent's side. As per the official statement from the Indian army, इस मुठभेड़ में हमारे 20 जवान शहीद हो गए। We, the Satyavachans, thank them for the ultimate sacrifice they made for all of us, and we salute our brave hearts. What? But soon after the launch. But soon after the launch. Even government ने ये बिक गई है गवर्नमेंट। आप गवर्नमेंट में कुछ नहीं है।